बाबू को एलोवेरा पसंद है। सुबह सुबह आया है वो एलोवेरा खाने। मन्नू, मन्नू को एलोवेरा कितना पसंद है जानू? काट के खा ले रहा हो के पेड़ से? ये देखो, पेड़ से काट के खाया। पेड़ का हालत क्या बना दिया नन्नू। बाबू, ओ मन्नू, मन्नू बात सुनते हो? मन्नू, ये क्या कर रहे बाबू? मत करो ज्यादा। मन्नू, बाबू, सुबह सुबह एलोवेरा खाना है मन्नू? क्या किया? ये देखो उसकी चोंच तो देखो, एलोवेरा का जेली लग गया है चोंच में। मन्नू, नू क्या सोच ले हो नन्नू? क्या सोच ले बाबू? बाबू कहाँ है? बाबू इधर है। बाबू, मन्नू, और खाएगा एलोवेरा? एलो खाओ खाओ खाओ। एनो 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 काटू करो। लो लो लो। उची को खाओ बाबू। उची को खाओ मन्नू। एलोवेरा पसंद है मन्नू को। नन्नू, ओ मन्नू, मन्नू की आंखों में लाइट जल रहा है क्या रे? कितना लाइट जल रहा है धूप में। मन्नू की आंखों में लाइट भी जलता है। अरे मन्नू रे, ये देखो, काटू काटू नहीं करना मन्नू, फिर तो पेट जाएगा, खराब हो जाएगा मन्नू। थोड़ा सा ले लो, थोड़ा सा ले लो बाबू, इतना सा बस निकाल दो मन्नू। कैसे खा ले? मुंह घुमा घुमा के खा ले तू बाबू। मुंह घुमा घुमा के खाते हो एलोवेरा? ओ बाबा, ये देखो, ये देखो, हो गया हो गया हो गया बाबू, और नहीं खाना, और नहीं काटना बाबू, पूरा पेड़ कट जाएगा बाबा। मनु, मनु।